चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। ओ भाई ये क्या है? टेंशन नहीं लेने का, आप उन्हें ना। जनता माफ नहीं करेगी। हमको सिखा रिया है। सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने। पीछे पीछे तो देख। अपने घर जाना है मुझे घर जाना। दौड़ाना पड़ता है। यार ये कितनी औसम है यार। कहाँ से आते हैं? देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। लगा मेरा मजाक। ओए दीदी दीदी